तो हाँ मित्रों, अब भारत में भी मंकी पॉक्स का एक केस सामने आ गया है, जिसमें एक व्यक्ति के विदेश से लौटते समय जांच के दौरान उसे अस्पताल में आइसोलेटेड रखा गया और 8 सितंबर को वह पॉजिटिव घोषित किया गया। मंकी पॉक्स एक प्रकार का चिकन पॉक्स जैसा वायरस है जिसमें शरीर पर मवाद वाली फोड़े फुंसियां हो जाती है और उसे बुखार भी हो जाती है। इसका असर 2 से 4 सप्ताह तक रहता है। ये वायरस संपर्क में आने से फैलता है। इसका दूसरा नाम एम पॉक्स भी है। इसके ज्यादातर केस कांगो अफ्रीका में पाए गए हैं और भी बहुत से देश में इसका प्रभाव दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। तो भाइयों, कमेंट करके जरूर बताना कि क्या ये वायरस भारत में फैल पाएगा या नहीं, और शेयर करना मत भूलना अपने दोस्तों के साथ।